मम्मी मम्मी कल रात को नानू आए थे क्या? नहीं तो क्यों, क्या हुआ? और रात को आप डैडी डैडी कर रहे थे ना। पहला बात तो इंडिया में कल्चर नहीं है डैडी डैडी करने का, बकवास रील है। और इसे सिखाया क्या जा रहा है कि आप इन्वॉल्व कर सकते हैं अपने बच्चों को ये सब चीज़ में, डबल मीनिंग जोक्स में। क्योंकि एक रील हम अभी कुछ टाइम पहले देखे हैं, उसमें मैगी का रील है। मैगी में क्या है पता है? मतलब वो फीमेल मैगी बना रही है, उसका बच्चा ऐसे करके, एक मैगी मसाला होता है ना, इतना छोटा सा पैकेट आता है, तो उसमें वो उठा के रखा है कॉन्डोम, ठीक है। और वो कह रहा है कि ये मम्मी इसमें तो मसाला है ही नहीं। ये क्या जोक है भाई? मतलब दिमाग है ही नहीं, पूरी तरह से ख़त्म। क्या लगता है कि वो बच्चा बच्चा ही रहेगा, वो बड़ा कभी नहीं होगा? मतलब इसमें गलती किसका है? अगर तुम बोलेगा गलती इसमें फीमेल का है, नो। घर का अथॉरिटी किसके पास होता है? कौन होता है घर का मुखिया? ये देखिए, चूतिया मुखिया। 99% गलती इसका है, 1% गलती इसकी फीमेल का है। सोच रहा है रेशियो कितना खतरनाक हो रहा है इधर। क्या हुआ पापा? कुछ नहीं बेटा, वो बस गले में खाना अटक गया था। क्या बोल रही है? अरे मुझे क्या पता कि क्या बोल रहा है। और हाँ पापा, मैं आपके खिलाफ ना पुलिस कंप्लेन कर दूंगा। क्या? पुलिस कंप्लेन? लेकिन बेटा क्यों? हाँ मुझे सब पता है, मैं सब समझता हूँ। आप रात को मम्मी को मारते हो ना। पट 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 सुन लिया होगा। नहीं नहीं बेटा, ऐसा कुछ भी नहीं है। और भला मैं क्यों मारूंगा तेरी मम्मी को? रात में ना मुझे मम्मी की चिल्लाने की आवाज आती है। मैं तो बस तेरी मम्मी से प्यार करता हूँ, और मैं क्यों मारूंगा इसको? हाँ हाँ बेटा, पापा बस प्यार करते हैं मुझे, मारेंगे क्यों भला वो मुझे? ऐसा कौन सा प्यार है जो पापा मुझे नहीं करते? वो बेटा बड़े हो गए सब करते हैं, जब तू बड़ा होगा ना तो तू भी करेगा। क्या बोल रही, छोटा बच्चा है वो। बढ़िया संस्कार मिल रहा है। छोड़ो बकवास रील को देख के, और इतने लाइक और कमेंट्स देख लेते हैं पहले, क्यों रील के चक्कर में। अच्छा चलो, कमेंट सेक्शन एक चीज़ हम देखें हैं, कमेंट सेक्शन थोड़ा सा समझदार होता है क्रिएटर से, ऑब्वियसली।